इतना ज़्यादा फ्लड आया हुआ था कि काफ़ी घरों को भी नुकसान हुआ है। बिल्कुल घर के नज़दीक, घरों के नज़दीक पानी आ गया था, ये देखो। और धूप तो अभी लगी है लेकिन सर्दी काफ़ी है यहाँ पे, ठंडी ठंडी हवा चल रही है सुबह के वक्त। घर ये देखो, ये कैसे डैमेज हुई है ये वाली बिल्डिंग, ये देखो, ये फ्लड के साथ हुई है। और एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखो, देसी घराट जिसे हम बोलते हैं, पहाड़ी घराट। ये पेड़ से टूटे यहाँ